हेलो हेलो, एसीपी प्रद्युमन है। हाँ मालिक। किरिश का सुनने का गाना। अरे मालिक वो थोड़ा सा गलती हो गई। ये क्या बक रहे हो माधव? मेरे को रूल्स पता है, इसीलिए आप अभी मेरे को रूल समझाने मत बैठना। अच्छा, इधर को देख के बात कर भाई। हो जनाब, ना करें जनाब, ना करें जनाब। कौन है बे तू? मैं बाबा टिल्लू। ये बुड्ढा मेरे बीच में बहुत बोलता है। शाबाश बेटा। जलवा है हमारा। जय हिंद दोस्तों, आपकी औकात बता रहा हूँ सर, बुरा नहीं मानना सर। आप कहाँ थे ज्ञानी बाबा? टपा टप टपा टप। आलम जानम। ससुर एकदम कड़क माल है ना। तेरा बाप यहाँ छोड़कर गया था कि तेरी माँ? बात में जाना नहीं। भाई मुझे माफ कर दो। मेरा मुंह तो निकल गई, क्या बताऊं। कौन है बे तू? अबे तू है कौन? तू अमेरिका क्या कहता था? क्या हो तुम? आज हम कहते तू क्या है बे? हमें तेरी बहन को। कौन है बे तू? हेलो, आप कौन? कहाँ लगाया फोन? भाई मुझे माफ कर दो। अब बोल। जूस पिला दो मौसम्बी का। जल्दी वहाँ से हटो। अबे तू है कौन? तू खेलेगा फ्री फायर। कौन है बे तू? बैगन। भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? ये कहाँ फंस गया भाई मैं? टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी।